आज कुछ लिखी हूं मैं। मेरी कविता का शीर्षक है पतझड़ का अंतिम गीत। आशा करती हूं आप सबको मेरी कविता अच्छी लगेगी। साखों से टूटा एक पत्ता मौन पड़ा निर्जन वन में, जैसे कोई स्वप्न बिछड़कर खो जाए जीवन रन में। कल तक था जो हरा भरा सा वसुधा का अभिमान, वही आज धूल की गोद पड़ा है बनकर केवल स्मरण वही। मंद पवन जब उसे छूती पीड़ा उसकी जाग उठे, बीते सावन की स्मृतियां फिर नैनों में आकर फूटे। कहता है वह सूखा पत्ता मैं भी कभी तरु का गहना था, मधुरेतु की मुस्कानों में जीवन का अनुपम सपना था। कोयल मुझ पर गान सुनाती, भौरे राग सजाते थे, शीतल छाया में पथिक भी क्षण भर को चैन लेते थे। किंतु समय की कठोर गति ने ऐसा चक्र चलाया है, हरियाली के कोमल तन पर पतझड़ को बरसाया है। अब ना कोई पास ठहरता ना कोई पहचान करे, पदलित कर जग आगे बढ़ता कौन यहाँ सम्मान करे। कभी हवा के संग उड़ता हूँ, कभी धरा पर गिर जाता हूँ, अपने ही अस्तित्व हेतु मैं दर दर ठोकर खा जाता हूँ। सूरज भी अब तीक्ष्ण अग्नि से मेरा तन झुलसाता है, संध्या का धुंधलका भी मुझको मौन व्यथा दे जाता है। किंतु नहीं यह अंत कहानी, जीवन केवल क्षय कब है। मृत्यु के उस पार भी नव सृजन का उदय तब है। मिट्टी में मिलकर भी पत्ता नव अंकुर बन जाएगा, सूखेपन की राख तले भी जीवन फिर मुस्काएगा। यह संसार परिवर्तन में यह ना कुछ स्थिर रहता है, जो आज शिखर पर विराजे कल नीचे भी बहता है। सूखा पत्ता यही सिखाता मत करना अभिमान कभी, हरित दिवस क्षणभंगुर होते स्थायी होता मान नहीं। जो झुक कर भी दे जग को छाया वही वृक्ष पूजित होता, जो दुख सहकर भी मुस्काए वही मनुष्य वंदित होता। पतझड़ का भी एक प्रयोजन या संदेश सुनाता है, हर वीरा के पश्चात धरा पर नव मधुमास भी आता है। सूखा पत्ता जब उड़ता है ध्वनि करुणा की भर लाता, मानव को उसके जीवन का सच्चा दर्पण दिखलाता। कल जो यौवन पर इतराया वृद्धावस्था में रोता, समय चक्र के सम्मुख आखिर हर वैभव क्षण में खोता। इसलिए हे मानव सुन लो मत इतना अभिमान करो, क्षणिक रूप यौवन के पीछे अपना सत्य न दान करो। जीवन का सौंदर्य वही है जो विनम्रता में खिलता, सूखा पत्ता भी अंत समय में धरती पे ही मिलता। जब जब पतझड़ आएगा जीवन सत्य सुनाएगा, सूखा पत्ता भी गिरकर जीने का पथ दिखलाएगा। सूखा पत्ता भी गिरकर जीने का पथ दिखलाएगा। शुक्रिया।